फिल्मों में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, आइए जानते हैं। नंबर 1, पटाखों की आवाज निकालना। इसके लिए कार को गुब्बारे पर चलाकर निकाला जाता है। अरे बाबा! नंबर 2, हड्डियों को तोड़ना। इसके लिए सब्जियों को कुछ ऐसे मोड़ा जाता है। नंबर 3, घोड़े का दौड़ना। इसके लिए नारियल को ऐसे जमीन पर धपाधप मारा जाता है। नंबर 4, बारिश की आवाज। इसके लिए शक्कर को नीचे ऐसे गिराया जाता है। लास्ट वाले को जानने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। नंबर 5, थप्पड़ मारना। इसके लिए चप्पल को जमीन पर मारा जाता है। वैसे आपको कौन सा साउंड अच्छा लगा, कमेंट करें।